ब्राइडन की इस पोर्टेबल ब्लेंडर को लिए हुए हो गए हैं मुझे 2 साल। तो चलिए देखते हैं आज भी इसके ब्लेड उतने ही शार्प है जितने 2 साल पहले थे। तो मैंने लिए हैं ये 5 काजू 5 बादाम और डाल देते हैं इसके जार में। अब करते हैं इसका ढक्कन बंद। और पिछली बार भी मैंने ड्राई ग्राइंड करके दिखाया था, तो 2 बार इसको प्रेस कर देते हैं। और चूरा बनके तैयार है आपके बादाम काजू का। आप इसे मिल्क शेक में डालिए, जहां पे मर्जी डालिए और आपका तैयार है। और अभी भी इसके ब्लेड उतने ही शार्प है जितने 2 साल पहले थे। पूरी वीडियो इस पोर्टेबल ब्लेंडर के बारे में तो आपको मेरे चैनल पे जाके मिलेगी।